Rosie, sweet Rosie, you carry me through every storm. Rosie, sweet Rosie, oh, won't you? हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और जैसे कि आप सबको अब तक टाइटल से पता चल ही गया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं एक ब्रांड जिसका नाम है स्मिथिन। सो व्हाट इज स्मिथिन ऑल अबाउट? तो इसके बारे में मैं ये बताऊंगी कि ये एक अहमदाबाद बेस्ड कंपनी है जो कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स बनाते हैं फॉर न्यू पीपल जो न्यू ब्रांड्स को ट्राई करना चाहते हैं। आप पैकेज में देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है ट्राई बाई एंड ट्राई। सो इन्होंने ये ऐसा एक न्यू कॉन्सेप्ट ट्राई किया है कि जैसे कि हम सब न्यू ब्रांड में जाने से पहले, कुछ भी प्रोडक्ट लेने से पहले सोचते हैं कि ये कैसा होगा प्रोडक्ट, वेदर हमारे स्किन में सूट करेगा नहीं करेगा। तो इसीलिए ये स्मिथिन आए हैं, यहाँ पर हमें ट्रायल पैक देते हैं जो कि ऑलमोस्ट बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पे होता है, ना के बराबर, जिसे आप न्यू से न्यू ब्रांड्स टेस्ट कर सकते हैं, टेस्ट ट्राई एनीथिंग, एंड उस अकॉर्डिंग आप फुल साइज प्रोडक्ट ले सकते हैं। तो चलिए, मैंने भी यहाँ से कुछ प्रोडक्ट्स खरीदे हैं, तो हम इसे ओपन करते हैं और देखते हैं कि मैंने यहाँ से क्या क्या लिया है। मैं आपको एक क्विकली रिव्यू दूंगी और इसके बारे में और भी डिटेल आपको अगर जानना है कि ये क्या है तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। मैं इसके बारे में और भी डिटेल्स आपको वीडियो में बताऊंगी। स्मिथिन ब्रांड की ये खासियत ये है कि ये फर्स्ट 3 प्रोडक्ट्स फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं, और अगर आप मेरे रेफरल कोड से जाते हैं तो आपको फर्स्ट 6 प्रोडक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं फ्रॉम दिस ब्रांड, अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज करते हैं। रेफरल कोड जानने के लिए मैं आपको डिटेल्स दे दूंगी, आप नीचे स्क्रीन पर देख सकते हैं। मेरा रेफरल कोड यहाँ कहीं फ्लैश कर रहा होगा या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है कुछ प्रोडक्ट्स जो कि बबल रैप पैकेजिंग में आते हैं, एंड ये है वो आइटम जो मैंने मंगाए हैं स्मिथिन से। सो ये है कुछ प्रोडक्ट्स जो मैंने मंगाए हैं एज अ ट्रायल पैक। नाउ सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ कि अगर जैसे कि मैंने कहा आप मेरे रेफरल कोड से जाते हैं तो आपको 6 प्रोडक्ट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। तो 6 प्रोडक्ट जैसे ही आप लेते हैं ऑटोमेटिकली आपके कार्ट में एक फ्री प्रोडक्ट ऐड हो जाता है। इन टोटल 7 प्रोडक्ट्स आप ले सकते हैं, एंड आपको इसके लिए कोई भी प्रोडक्ट के लिए पैसे नहीं देने होंगे। ये सब प्रोडक्ट्स आप जो सैंपल साइजेस देख रहे हैं, ये सब का अगर मैं कॉस्ट में लाऊं तो इट कॉस्ट मी अराउंड 1000 रुपीज, लेकिन ये ब्रांड सिर्फ और सिर्फ शिपिंग चार्जेस लेता है, एंड इसे शिप करने के लिए जो कॉस्ट पड़ रहा था वो था मुझे 199 रुपीज। बट उस पे भी एक बहुत ही अच्छा प्लस पॉइंट ये है कि जैसे ही आप इसे पे करते हैं 199 रुपीज, आपको तुरंत 169 रुपीज का कैशबैक मिल जाता है जो कि आपके वॉलेट पे सेव हो जाता है, स्मिथिन के वॉलेट पे, और वो कैशबैक 30 डेज के लिए वैलिड होता है। तो मिनिमम मुझे अगर मैं देखूं तो ये 7 प्रोडक्ट्स लेने के लिए मुझे ओनली 30 रुपीज देने पड़े, वो भी मैं एक न्यू ब्रांड ट्राई कर रही हूँ। Isn't this a great deal, guys? So प्लीज अगर आपको भी ये चाहिए तो आप ट्राई कर सकते हैं, ओनली 30 रुपीज पे न्यू ब्रांड्स ट्राई कर सकते हैं। यहाँ ब्रांड्स के काफी सारे हैं, जो भी आप ब्रांड चाहते हैं ट्रायल करने के लिए एक बार इस ऐप पे जरूर जाएं और चेक करें। ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दूंगी और इसका रेफरल कोड भी। तो ये है प्रोडक्ट। तो जो फर्स्ट प्रोडक्ट मिला है मुझे वो है फ्रॉम न्यू टिंटेंस, एंड ये है एक ईजियो परफ्यूम। ये है इसका स्मॉल साइज, दिस इज द स्मॉल साइज। सेकंड जो मैंने प्रोडक्ट लिया है वो है फ्रॉम वैदिक कॉन्सेप्ट्स, एंड ये है एक स्कैल्प क्लेंजर। एंड अगर मैं इसका दाम देखूं तो पहले ये परफ्यूम का है 99 रुपीज, एंड ये क्लेंजर का है, स्कैल्प क्लेंजर का 85 रुपीज। नाउ द नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने लिया है वो है फ्रॉम द मैन कंपनी। ये है एक चारकोल एंड मोरिंगा गूसबेरी पील ऑफ मास्क, एंड इसका कॉस्ट मैं अगर बताऊं तो दिस कॉस्ट वो अराउंड 149 रुपीज। नाउ द नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने लिया है वो है एक परफ्यूम दैट इज ब्रांडेड बाय विराट कोहली 18, एंड इसका कॉस्ट भी है 75 रुपीज। नाउ द नेक्स्ट इज फ्रॉम सेज
एपिथोक्रेडी एंड इट्स अ हैंडमेड सोप एंड इसका भी कॉस्ट है अराउंड 75 रुपीज एंड इट इज एन ऑथेंटिक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन का है ये सोप, हैंडमेड सोप। The next product is from Sage Apothecary and it is an activated charcoal and tea tree का face wash and इसका भी अगर मैं आपको कॉस्ट बताऊं तो this cost me around 184 rupees and the last product which I have bought is Twakt, that is an aloe vera and grape seed mix and इसका प्राइस जो है that is for 125 rupees and इन 6 प्रोडक्ट के साथ जो मुझे फ्री सैंपल मिला है, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि एक फ्री सैंपल ऑटोमेटिकली आपके कार्ट पे ऐड हो जाता है, तो वो है बाय रॉ नेचर एंड दिस इज अ शैम्पू ऑफ कोकोनट एंड पी प्रोटीन एंड दिस कॉस्ट मी अराउंड 300 रुपीज। सो दिस आर द प्रोडक्ट्स। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि अगर आप इस सब का दाम कैलकुलेट करेंगे तो इट विल बी मोर देन 1000 रुपीज एंड मुझे ये प्रोडक्ट सिर्फ एंड सिर्फ ऑल कैशबैक्स लेकर भी सिर्फ ये मुझे 30 रुपए पे मिला है। इजंट इट अ ग्रेट डील? एंड यहाँ जितने भी मैंने ब्रांड्स बोले हैं, अगर आप वेल एक्वेंटेड हैं एंड यू वेली नोन, तो ये सारे एंड सारे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे मामा अर्थ के, एरोमिक मैजिक, देन शहनाज हुसैन के और भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो आपको मिल जाएंगे इजीली उनके प्रोडक्ट्स, जिसको आप सैंपल साइजेस पे ले सकते हैं। एंड और एक इंटरेस्टिंग बात मैं ये बोलना चाहूंगी कि जैसे ही आप फर्स्ट ऑर्डर करते हैं, ये सब एज अ ट्रायल फ्री पैक होते हैं जो आपको 7 प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। आफ्टर जिसके बाद आपको 169 रुपीज जो कैशबैक आपके वॉलेट पे आ जाते हैं, दैट इज वैलिड फॉर ओनली 1 मंथ। जैसे ही आप 1 महीने के अंदर उस वॉलेट के बैलेंस से कुछ भी प्रोडक्ट खरीद लेते हैं, तब आप दोबारा फॉर द थर्ड अटेम्प्ट, थर्ड ट्रायल, आप फिर एलिजिबल हो जाते हैं एक ट्रायल फ्री पैक के लिए एंड फिर आप कुछ 6 फ्री प्रोडक्ट्स ले पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये है एक कॉन्सेप्ट दैट इज इंट्रोड्यूस बाय स्मिथिन। मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि मुझे इन फ्यूचर अगर कुछ भी न्यू प्रोडक्ट ट्राई करना होगा फ्रॉम अ न्यू ब्रांड, आई वुड ऑलवेज गो बाय स्मिथिन, क्योंकि यहाँ पे मैं सैंपल साइजेस पे चेक कर सकती हूँ वेदर इट इज सूटिंग मी और नॉट, और अगर मुझे ये खराब लगा तो मैं ऑफ कोर्स इसका फुल साइज कभी भी नहीं लूंगी कोई भी स्टोर से। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ बातें स्मिथिन के बारे में। अगर आप भी चाहते हैं प्रोडक्ट्स ट्राई करना तो जरूर विजिट करें स्मिथिन को। मैं सारी डिस्क्रिप्शन एंड डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी एंड डू चेक आउट माय रेफरल कोड, डोंट फॉरगेट। So if you really like this video, do give it a big thumbs up and share my channel and do subscribe my channel. So मिलती हूँ आपको मैं मेरे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।